प्राचीन काल में आपद नाम के एक राक्षस ने कठोर तपस्या करके यह वरदान प्राप्त कर लिया था कि उसका वध केवल 5 वर्ष का बालक ही कर सकेगा। आपद के अत्याचार से त्रस्त देवताओं ने भगवान शिव से प्रार्थना की, जिसके बाद शिवजी ने एक तेजस्वी 5 वर्षीय बालक बटुक भैरव को प्रकट किया। बटुक भैरव ने आपद राक्षस का वध करके तीनों लोकों का उद्धार किया और वे आपद उद्धारक बटुक भैरव कहलाए। आपद को समाप्त करने के बाद उन्होंने सोचा कि अगर मैं उसका सिर ब्रह्मांड में फेंक दूंगा तो वह वहां समस्याएं पैदा करेगा, और अगर पृथ्वी में भी वह और समस्याएं पैदा करेगा तो उन्होंने आपद सिर अपने साथ रखा और आपद उद्धारक बटुक भैरव कहलाए। आउम ह्रीं बटुकाय आपद उद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं एयु स्वाहा। जय बटुक। प्राचीन काल में आपद नाम के एक राक्षस ने कठोर तपस्या करके यह वरदान प्राप्त कर लिया था कि उसका वध केवल 5 वर्ष का बालक ही कर सकेगा। आपद के अत्याचार से त्रस्त देवताओं ने भगवान शिव से प्रार्थना की, जिसके बाद शिवजी ने एक तेजस्वी 5 वर्षीय बालक बटुक भैरव को प्रकट किया। बटुक भैरव ने आपद राक्षस का वध करके तीनों लोकों का उद्धार किया और वे आपद उद्धारक बटुक भैरव कहलाए। आपद को समाप्त करने के बाद उन्होंने सोचा कि अगर मैं उसका सिर ब्रह्मांड में फेंक दूंगा तो वह वहां समस्याएं पैदा करेगा, और अगर पृथ्वी में भी वह और समस्याएं पैदा करेगा तो उन्होंने आपद सिर अपने साथ रखा और आपद उद्धारक बटुक भैरव कहलाए। आउम ह्रीं बटुकाय आपद उद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं एयु स्वाहा। जय बटुक। प्राचीन काल में आपद नाम के एक राक्षस ने कठोर तपस्या करके यह वरदान प्राप्त कर लिया था कि उसका वध केवल 5 वर्ष का बालक ही कर सकेगा। आपद के अत्याचार से त्रस्त देवताओं ने भगवान शिव से प्रार्थना की, जिसके बाद शिवजी ने एक तेजस्वी 5 वर्षीय बालक बटुक भैरव को प्रकट किया। बटुक भैरव ने आपद राक्षस का वध करके तीनों लोकों का उद्धार किया और वे आपद उद्धारक बटुक भैरव कहलाए। आपद को समाप्त करने के बाद उन्होंने सोचा कि अगर मैं उसका सिर ब्रह्मांड में फेंक दूंगा तो वह वहां समस्याएं पैदा करेगा, और अगर पृथ्वी में भी वह और समस्याएं पैदा करेगा तो उन्होंने आपद सिर अपने साथ रखा और आपद उद्धारक बटुक भैरव कहलाए। आउम ह्रीं बटुकाय आपद उद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं एयु स्वाहा। जय बटुक। प्राचीन काल में आपद नाम के